जब आप आसमान में कभी बिजली को कड़कते हुए देखते हैं तो वह आपको रोमांचित जरूर करता होगा, पर वह जितना रोमांचित है उतना ही ज्यादा खतरनाक भी, क्योंकि अगर वह किसी व्यक्ति पर गिर जाए तो उसका बचना असंभव होता है। इसलिए हमें समझाया जाता है कि जब भी लाइटनिंग या कोई थंडरस्टॉर्म हो तो हमें कवर्ड एरिया में जाना चाहिए या किसी शेल्टर के नीचे जाना चाहिए। हमें खुले में बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। पर क्या आपने कभी सोचा है कि लाइटनिंग जब किसी समुद्र पर गिरती है तो उसमें जो जीव जंतु होते हैं वह मर क्यों नहीं जाते? क्या आपने कभी सोचा है कि जब लाइटनिंग समुद्र पर गिरती है तो मछलियों का क्या होता है? क्या उन्हें भी इलेक्ट्रिक शॉक लगता है? क्या वह भी मरती हैं? जी हाँ, आज के इस एपिसोड में हम जानेंगे इन्हीं सवालों के जवाबों को। तो बिना किसी देरी के चलते हैं एक रोमांचक सफर पर। दरअसल जर्नल ऑफ जियोफिजिकल रिसर्च की एक रिपोर्ट के अनुसार पिछले 5 सालों में जो लाइटनिंग है उसके गिरने की दर ओशियन के मुकाबले लैंड पर 10 गुना ज्यादा है। इसका मतलब समुद्र पर लाइटनिंग बेहद ही कम होती है लैंड के मुकाबले। दरअसल ऐसा क्यों होता है, इसे समझने के लिए हमें पहले लाइटनिंग को समझना होगा। दरअसल जो सॉलिड अर्थ है यानी कि लैंड वाला पार्ट है वो सनलाइट को एब्जॉर्व कर लेता है और काफी तेजी से हीट अप हो जाता है, पर जो समुद्र में पानी होता है वो इतनी जल्दी हीट नहीं हो पाता। दरअसल लैंड के हीट के बढ़ने की वजह से कन्वेक्शन प्रोसेस के कारण एटमॉस्फेयर में असंतुलन आ जाता है और जिसके कारण थंडर, लाइटनिंग और स्टॉर्म काफी तेजी से बढ़ने लगते हैं। इसी वजह से लाइटनिंग लैंड पर ज्यादा होती है ओशन के मुकाबले, परंतु कभी कभी ओशन पर भी लाइटनिंग होती है। पर सवाल ये उठता है कि जब लाइटनिंग ओशन में होती है तो उसमें जो जीव जंतु होते हैं वो इलेक्ट्रिक शॉक की वजह से मर क्यों नहीं जाते? आइए मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ ऐसा क्या होता है जिसकी वजह से मछलियाँ या दूसरे वाटर ऑर्गेनिजम्स को शॉक नहीं लगता। जैसा कि हम जानते हैं कि वाटर मेटल की ही तरह गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है, जिसकी वजह से करंट वाटर की सरफेस पर फ्लो करता है, ना कि उसके अंदर। तो अगर कोई ओशियन का जीव लाइटनिंग के समय पानी की सतह पर आता है तो उसे शॉक जरूर लगेगा और उसकी मौत भी हो सकती है। परंतु ज्यादातर समय मछलियां या अन्य जीव जो कि ओशन में रहते हैं वो अपना ज्यादातर समय पानी के अंदर ही बिताते हैं, जिसकी वजह से उन्हें इलेक्ट्रिक शॉक नहीं लगता। तो अगर आप कभी स्विमिंग कर रहे हो और लाइटनिंग हो रही हो तो आपके लिए बेहतर यही होगा कि आप पानी से बाहर आ जाएं, क्योंकि हम इंसान पानी की सरफेस पर तैरते हैं, ना कि उसके अंदर। तो दोस्तों यही सिंपल सी साइंस थी इसके पीछे। तो ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।